Hello students, in our last lecture we were reading about the formation of simple present or present indefinite tense. And in this formation I have already told you up to interrogative sentences. We studied that interrogative sentence formation is do or does plus subject plus past perfect verb plus object. And I also told you the Hindi sentence always starts with kya. So today we shall read interrogative negative. Interrogative negative. The rule is interrogative negative. The rule is do or does plus subject plus not plus past form of verb then object. Or we can write do or does plus not plus subject plus past form of verb plus object. In both ways we can write interrogative negative sentences. For example, kya Rama kitab nahi padhti hai? क्या रमा किताब नहीं पढ़ती है? तो आंसर विल बी, सबसे पहले हम क्या लिखेंगे, क्या रमा नहीं पढ़ती है? क्या रमा नहीं पढ़ती है? डज रमा नॉट रीड? डज रमा नॉट रीड? क्या रमा नहीं पढ़ती है? क्या नहीं पढ़ती है? किताब, बुक. और वी कैन ऑल्सो राइट डजंट रमा, डजंट और डज नॉट रमा रीड बुक. तो इन बोथ वेज वी कैन राइट इंटरोगेटिव negative sentences. Next, WH question. And I told you a WH question always start with the WH word, like why, where, what, who, whose, etc. So the rule is first WH word will come, then do or does helping verb, then subject, then first form of verb, then object. As we know, interrogative sentence always starts with do or does. So also here interrogative sentence works. Here interrogative sentence starts with the WH word because it is WH question. For example, रमा किताब क्यों पढ़ती है? रमा किताब क्यों पढ़ती है? इन हिंदी सेंटेंस के बीच में हमेशा क्यों, कैसे, कौन, कहां, कब, इस तरह आएगा. अगर सेंटेंस के बीच में क्यों, कैसे, कब, कहां, कौन आया तो वो WH वर्ड होता है. वही क्यों, कैसे, कौन, कब, कहां पहले लिखा जाता है. तो क्यों का इंग्लिश क्या होता है? Why. Why does Rama read
बुक, व्हाई डज रमा रीड बुक, तो हम पहले क्या लिखे, रमा क्यों पढ़ती है, रमा क्यों पढ़ती है, व्हाई डज रमा रीड, क्या पढ़ती है, किताब, बुक। वी कैन ऑल्सो राइट डब्ल्यू एच नेगेटिव सेंटेंस, नेगेटिव पास्ट डब्ल्यू एच वर्ड, देन डू और डज, देन सब्जेक्ट एंड फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब, देन ऑब्जेक्ट। एग्जाम्पल, रमा किताब क्यों नहीं पढ़ती है, क्यों नहीं पढ़ती है, आंसर विल बी रमा क्यों नहीं पढ़ती है, व्हाई डज रमा, व्हाई डज रमा नॉट रीड, क्या नहीं पढ़ती है, किताब, बुक, व्हाई डज रमा नॉट रीड बुक। वी कैन ऑल्सो राइट दिस सेंटेंस इन दिस वे ऑल्सो, वी कैन ऑल्सो राइट व्हाई डजंट रमा रीड बुक। सो दीज वर द परमिशन ऑफ सिंपल प्रेजेंट और प्रेजेंट इंडेफिनाइट। After formation of present indefinite tense, we shall study about the uses of present indefinite tense. We studied in present indefinite tense, which form of verb will be used and what will be the structure of sentence. Now, we shall study where we shall use present indefinite tense or a simple present. Uses. Number one, to express regular or habitual or repeated action or repeated action. To express regular action, habitual action or repeated action, we shall use present indefinite tense. Regular action means नियमित रूप से जो काम हम करते हैं, regularly जो काम करते हैं उसको बोलने के लिए, उसको लिखने के लिए प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का प्रयोग करते हैं। हैबिचुअली, हैबिचुअली जो एक्शन होता है उसको भी प्रेजेंट टेंस में लिखा जाता है। इस तरह जो एक्शन दोहराया जाता है, बार बार किया जाता है, उसको रिपीटेड एक्शन बोलते हैं। तो रिपीटेड एक्शन के लिए भी हम प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का प्रयोग करते हैं। जैसे रेगुलरली, कोई एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल, ही गोज टू स्कूल, ही गोज टू स्कूल डेली, हैबिचुअल एक्शन, आई ऑलवेज गेट अप at 5:30 a.m. repeated action, he comes here every Sunday, likewise. To express regular, habitual or repeated action, we use present indefinite tense. You can notice that
The first sentence contains Gali and the second sentence contains always. So the words like Delhi, always are adverbs of time. So इस तरह अगर एडवर्ब्स ऑफ टाइम अगर किसी सेंटेंस में आया तो उसको हम प्रेजेंट इंडेफिनाइट टेंस में लिखते हैं. एडवर्ब्स ऑफ टाइम, एडवर्ब्स ऑफ टाइम, एडवर्ब्स ऑफ टाइम शोइंग वर्ड्स जैसे डेली, डी ए आई एल वाई, डेली, ऑलवेज, ए एल डब्ल्यू ए वाई एस, ऑलवेज, एवरीडे. एवरी जगह वहां कोई भी वर्ड जैसे एवरी संडे, इस तरह एवरी मॉर्निंग, एवरी मॉर्निंग, इस कोई भी एवरी लगा हुआ ऐसा कोई भी शब्द या कोई भी वर्ड्स जो कि टाइम को शो करता होगा. ये नहीं कि हम कहेंगे एवरीबॉडी है, एवरी वे, ऐसा नहीं होगा. टाइम शोइंग होना चाहिए जैसे एवरी मॉर्निंग, एवरी संडे, एवरी मंथ, लाइकवाइज. और ऑफन, सेंडम, रेयरली, यूजुअली, कॉमनली, नॉर्मली, ट्वाइस अ वीक, ट्वाइस अ वीक, थ्राइस अ वीक एटसेट्रा. इस तरह अगर एडवर्ब्स ऑफ टाइम अगर सेंटेंस में आया तो हम प्रेजेंट इंडेफिनाइट टेंस का प्रयोग करेंगे. इंफॉर्मेशन, वी आर स्टडिंग दैट. इंफॉर्मेशन में हम पढ़ रहे थे कि भी कैसे हिंदी से इंग्लिश में ट्रांसलेट करना है. लेकिन जब हमारी ये क्लास है तो इसमें तो हिंदी नहीं आएगा, इसमें भाई टेंस हमें आएगा, इंग्लिश में आएगा. इसलिए हमें याद रखना है, वी हैव टू रिमेम्बर दैट वेयर वी शैल यूज प्रेजेंट इंडेफिनाइट टेंस. प्रेजेंट इंडेफिनाइट टेंस इज यूज्ड टू एक्सप्रेस रेगुलर, हैबिटुअल और रिपीटेड एक्शन. अगर सेंटेंस में डेली, ऑलवेज, एवरीडे, एवरी मॉर्निंग, ऑफन, सेल्डम, रेयरली, यूजुअली, कॉमनली, नॉर्मली, ट्वाइस अ वीक, थ्राइस अ वीक, इस तरह एडवर्ब्स ऑफ टाइम आया तो फिर हम प्रेजेंट इंडेफिनाइट टेंस भर सकते हैं. ये नहीं है कि हम इसमें पास्ट इंडेफिनाइट भर नहीं सकते. पास्ट इंडेफिनाइट टेंस भी भरा जा सकता है, वो मिस्टेक नहीं हो सकता है. बट बेसिकली जनरली वी यूज प्रेजेंट इंडेफिनाइट टेंस. फॉर टुडे दिस मच ओनली.